ऐसे लोगों के लिए ट्रक के पीछे एक शेर लिखा होता है, मैं तेरे प्यार में कुत्ता हो गया। ऐसा कहते हैं, मैंने सुना था जब मैं आपकी उम्र में था, तब मैंने पहली बार सुना था। तो एक ऐसे ही पिटे हुए आशिक ने सुनाया था, एकदम लुटा पिटा आशिक जो शराब पी के नाले में गिर जाता है, फिर से लोग उठा के लाते हैं, उस तरह का आशिक। आजकल के जमाने में पता नहीं होते कि नहीं होते, उस जमाने में तो होते थे। तो मैं तेरे प्यार में कुत्ता हो गया, विश्वास नहीं होता तो भौं भौं।